Hello friends, Namaskar, how are you? Welcome back to your own YouTube channel, Swasth Rahen. दोस्तों, we are going to discuss in this video cough, यानी इस वीडियो में हम खांसी के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम ये जानेंगे खांसी कितने तरह की होती है। तो दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं खांसी दो तरह की होती है। पहले को कहते हैं ड्राई कफ यानी सूखी खांसी, दूसरे को क्या कहते हैं वेट कफ यानी गीली खांसी, और इसको प्रोडक्टिव कफ के नाम से भी जानते हैं, वेट कफ को यानी गीली खांसी को। दोस्तों, इन दोनों में अंतर क्या है, सबसे पहले हम ये जानेंगे। दोस्तों, जब आपको ड्राई कफ यानी सूखी खांसी होती है तो आप कितना भी खांस लो, आपके मुंह से सेप्टम म्यूकस नहीं निकल पाता, यानी बलगम नहीं निकल पाता। लेकिन वही वेट कफ जब आपको हो जाएगा, यानी आपको गीली खांसी होती है, तो आप जैसे ही खांसते हैं तो सेप्टम म्यूकस यानी बलगम निकलने लगता है। यही डिफरेंस है। दोस्तों, जब हमें खांसी होती है तो हम मार्केट जाते हैं, कहते हैं भैया केमिस्ट शॉप पे भैया एक कफ का सिरप दे दो, और हम लाते हैं, उसको पी लेते हैं और पता चलता है फिर भी हमारा कफ ठीक नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों, मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि हमें सूखी खांसी यानी ड्राई कफ हुआ है कि हमें गीली खांसी वेट कफ हुआ है। तो दोस्तों, जब हम ये जान जाएंगे तब हम ये डिटरमाइन कर पाएंगे, निर्धारित कर पाएंगे जो हमें मार्केट से कौन सा सिरप लेके आना है। तो दोस्तों, मैं आज एक बात आपको बताने जा रहा हूँ, आप आसानी से समझ जाएंगे कफ सिरप को देखते ही, जब भाई ये जो है ये कफ सिरप सूखी खांसी के लिए है और वो जो कफ है गीली खांसी के लिए है। तो दोस्तों, जब भी आप सूखी खांसी का सिरप खरीदते हैं तो उसमें आप देखेंगे, जैसे मैं एक एग्जांपल देके समझा रहा हूँ, मैनकाइंड का कोडिस्टार डीएक्स की बात कर रहा हूँ। तो देख रहे हैं कोडिस्टार डीएक्स, डी मतलब क्या, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। जी हाँ, सूखी खांसी का जितना भी सिरप है उसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन का यूज किया जाता है। इससे हम समझ जाएंगे जी ये सूखी खांसी के लिए सिरप है। लेकिन वही गीली खांसी में इसका डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन का यूज नहीं होता है। लेकिन कुछ कंपनियां आजकल क्या हो रही है, मिक्स करके बनाने लग रही है, यानी कुछ जो है कंपोनेंट, यानी कुछ जो केमिकल कंपोनेंट सूखी खांसी का डाल देते हैं, कुछ कंपोनेंट जो है गीली खांसी का डालते हैं। तो दोस्तों, वो दोनों तरह की खांसियों को ठीक कर देता है। दोस्तों, तो हम ये जानेंगे, सबसे पहले कुछ केमिकल कंपाउंड के बारे में चर्चा करेंगे जो तेजी से मतलब धड़ल्ले से कफ सिरप में यूज होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ये बात करेंगे ब्रोंकोडायलेटर्स के बारे में। तो ब्रोंकोडायलेटर्स का काम यही है, जो आपका वाइंड पाइप है, यानी श्वसन यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम का वाइंड पाइप है, उसको डायलेट कर देता है। डायलेट करने पर फैला देता है, जिसके चलते आपके गले में चाहे आपके लंग्स में जो जमा हुआ जो म्यूकस है वो आसानी से बाहर निकल जाता है। उसके एग्जाम्पल हो गए आपको साल्ब्यूटामोल, आइसोसाल्ब्यूटामोल और टरब्यूटालिन। अब हम बात करेंगे म्यूकोलाइटिक्स के बारे में। तो म्यूकोलाइटिक्स का मेनली काम क्या है, तो जो भी आपका सेप्टम है, ये म्यूकस है, उसको क्या करेगा, वो पतला कर देगा। तो उसके एग्जाम्पल होंगे ग्वाइफेंसेन, ब्रोमोहेक्सिल और एम्ब्रोक्सोल। तो जो भी आप गीली खांसी के लिए सिरप लेके आते हैं मार्केट से, तो आप देखना उसमें ग्वाइफेंसेन जरूर होता है, एम्ब्रोक्सेल जरूर होगा, चाहे ब्रोमोहेक्सिन, इन तीनों में से कोई एक हो सकता है। तो इसका काम क्या है, जो कफ है उसको आपको पतला कर देगा। अब हम बात करेंगे डीकंजेस्टेंट के बारे में। तो डीकंजेस्टेंट में आपका आ गया फेनाइलेफ्रिन, आ गया स्यूडोएफ्रिन, आ गया। तो इसका काम क्या है, इसका काम यही है, जो आपका जो नोज ब्लॉक हो गया है, उसको आपको राहत देगा, और जो थ्रोट में यानी गले में जो कंजेशन हो गया, यानी म्यूकस का जमा हो गया है, उससे आपको राहत दिलाएगा। तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे एंटीहिस्टामिनिक्स के बारे में। तो कफ सिरप में इसका भी यूज होता है,
जैसे हो गया डाइफेनहाइड्रामीन हो गया, क्लोरफेनारामीन हो गया। तो डाइफेनहाइड्रामीन, क्लोरफेनारामीन और लेवोसिट्राजिन, तो इसका काम यही है, जो आपका रनिंग नोज है, यानी जो रनिंग नोज है, जो आपको जुकाम हो जाता है उससे, और आपकी आंखें जो लाल हो जाती हैं, चाहे आपके गले में किसी तरह का इन्फेक्शन है, उससे ये आपको राहत दिलाता है। तो दोस्तों, जब भी आपको खांसी हो तो इस चीज का जरूर ध्यान रखें, और मार्केट में जब भी सिरप खरीदने जाएं तो इस चीज का ध्यान रखें, जो उस सिरप को एक बार जरूर देखें। मैंने आपको तो ट्रिक बता ही दिया, जिस सूखी खांसी का जितना भी सिरप लोगे उसके नाम के लास्ट में डी चाहे DX जरूर आएगा, ठीक है ना। तो जैसे एक और एग्जांपल मैं लेता हूँ, एस्कोरिल डी देख रहे हैं, एस्कोरिल डी, ये भी जो कफ सिरप है ये कैसा है, सूखी खांसी के लिए, इसको ग्लेनमार्क कंपनी बनाती है। तो D4 डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, तो इसको देख के आपको समझ जाना है जो ये जो है सूखी खांसी के लिए। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जानेंगे खांसी होती क्यों है। तो दोस्तों, आप जानते हैं आजकल पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है, और पोल्यूशन में क्या होता है, डस्ट होते हैं और हानिकारक पार्टिकल्स होते हैं, एलर्जेंट होते हैं। साथ ही साथ आपका पोलन ग्रेन होता है, यानी जो फ्लावर में पोलन ग्रेन होते हैं वो भी आपको एयर में वो अवेलेबल रहता है। तो जब आप सांस लेते हैं वो आपके अंदर चला जाता है, जिसके चलते आपको क्या हो जाती है, खांसी हो जाती है। दोस्तों, एक चीज और मैं आपको कहना चाहता हूँ, जब भी किसी को कोरोना हो जाता है तो अधिकतर देखा गया उसको 60% जो उसको ड्राई कफ उसको हुआ है। तो ड्राई कफ कहने का मतलब क्या है, उसको वही। अब एक चीज ये भी जान लेना जरूरी है, मान लो आपको कफ हो गया, कोरोना में भी आपको सूखी खांसी होती है, लेकिन कोरोना में क्या होता है, बुखार भी रहता है, और आपको खाने की और सूंघने की और स्वाद की जो एबिलिटी होती है वो आपका हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है, यानी आप किसी चीज को सूंघ नहीं पाते हैं और किसी चीज का टेस्ट पता नहीं कर पाते हैं। तो जब भी ऐसा हो तो आपको जांच जरूर कराना चाहिए। लेकिन अगर आपको फीवर नहीं है और टेस्ट आपका आ रहा है किसी चीज भी खाने के लिए, तो समझ जाए आपको कोरोना नहीं है, तो आप कोई भी कफ सिरप जाके ले आए। तो दोस्तों, कुछ मैं कफ सिरप के बारे में बता दे रहा हूं जो मार्केट में अवेलेबल है। बेनाड्रिल है, जेरोटेस है, बेनाड्रिल किट्स है जो बच्चों के लिए स्पेशली आती है। फिर आपका डाइवर हनीटस है जो आपका हर्बल कफ सिरप है, बहुत ही अच्छा कफ सिरप है। ये कॉफलेट है, हिमालय कंपनी की है, जो बहुत ही अच्छा कफ सिरप माना जाता है। टोरेक्स है आपका, और फिर एक और है जो तो बच्चे तो यूज करते नहीं है, ग्रिलिंगटस जो सिरप है वो भी बहुत अच्छा सिरप है। वो दोनों तरह के कफ सिरप में यूज होता है, या तो ड्राई हो चाहे वेट कफ सिरप हो। तो ऐसे बहुत सारे ब्रांड है दोस्तों जो आप मार्केट में अवेलेबल है, आप मार्केट में जाकर उसको ले सकते हैं। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, आपको खांसी कौन सी है उसके अकॉर्डिंग ही सिरप ले आना। तो ट्रिक तो मैंने बताया ही था, उसको आपने ध्यान में रखना है आपको। बस वो लास्ट में डी आए तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन यानी सूखी खांसी के लिए, और बाकी अगर डी नहीं लिखा है तो समझ लो जो आप उसको गीली खांसी में भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों, आशा है ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इसको शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा सोशल मीडिया पे शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक यू वेरी मच।